हेलो गाइस, तो आज मैं अनबॉक्स करने जा रहा हूँ ये छोटा सा कीबोर्ड। तो अभी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो मेरा इंट्रो लगा देते हैं। तो अभी इसे अनबॉक्स कर लेते हैं हम लोग। और जैसे कि आप लोग देख सकते हो, यहाँ पर योत कंपनी का ET163 मॉडल नंबर है इस कीबोर्ड का। आप लोग इसे अमेज़न या फ्लिपकार्ट कहीं से भी ऑर्डर कर सकते हैं। तो अभी फ़िलहाल डायरेक्टली इसे अनबॉक्स कर लेते हैं। तो इसे खोल लेंगे एंड आप लोग देख सकते हैं ये छोटा सा कीबोर्ड है एंड ये USB वाला कीबोर्ड है। आप लोग अपने लैपटॉप या कोई भी डेस्कटॉप या OTG लगा के मोबाइल में भी चला सकते हैं इस कीबोर्ड को। अभी बॉक्स को रखते हैं साइड में एंड ये जो प्लास्टिक है इसे भी निकाल लेते हैं हम लोग। साइड में रख देने के बाद जैसे कि आप लोग देख सकते हो, ये इसका जो बटन्स है वो बहुत अच्छे क्वालिटी का बटन्स है, ज़्यादा साउंड भी नहीं करते हैं। तो डायरेक्टली इसे हम लोग कंप्यूटर के साथ कनेक्ट कर लेते हैं। तो अभी यहाँ से इसे निकाल लेते हैं एंड यहाँ पर USB वाले पोर्ट में लगा देते हैं इसे, लाइक कुछ इस टाइप से। एंड आप लोगों का कीबोर्ड इधर ऑन हो चुका है। तो आप लोगों को टेस्ट के लिए दिखा देता हूँ। नाम लोग दबाते ही इधर LED ग्लो कर रहा है और कैप्स लॉक से भी ग्लो कर रहा है। एंड क्योंकि ये छोटा कीबोर्ड है इसीलिए इसका नंबर वाला कीज लेटर्स में ही ऐसे छोटे छोटे करके लिख दिया है। और जैसे आप लोग जैसे ही इस नाम लोग को दबाएंगे आप लोग इस नंबर को यूज़ कर सकते हैं। और जैसे ही आप लोग इसे बंद करेंगे तो आप लोग लेटर वाले कीज ऑन हो जाएंगे। और ऊपर में भी नंबर वाले की दिए हैं। तो अभी थोड़ा सा मैं गेम चला के दिखा देता हूँ। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हो बहुत अच्छे से चल रहा है एंड बहुत स्मूथ है कीबोर्ड और दबा अच्छे से जा रहा है। स्विच का कोई प्रॉब्लम नहीं है एंड सब बटन्स बहुत स्मूथ है एंड अच्छे से चल रहा है। और टाइपिंग के लिए मैं आपको नोटपैड में दिखा देता हूँ। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हो मेरे कंप्यूटर स्क्रीन में मेरा नोटपैड ऑन हो चुका है। तो यहाँ पर मैं कुछ लिख के दिखा देता हूँ, जैसे कि मेरा चैनल का नाम लिख के दिखा देता हूँ। आप लोग कंप्यूटर स्क्रीन में लिखिए। तो मैं लिख रहा हूँ मेरा चैनल का नाम एंड जैसे कि आप लोग देख सकते हो अच्छे से लिखा जा रहा है। ये जो कीबोर्ड है बहुत स्मूथ है और अच्छे से चलता है। तो आई होप आपको ये पसंद आया है गाइस। और अगर आप लोग इसे खरीदना चाहते हैं तो आप लोगों को सिंपली फ्लिपकार्ट या अमेज़न में मिल जाएगा। और इसका जो प्राइस है मैंने लोकल मार्केट से ख़रीदा है इसे। और जो इसका प्राइस है ये है 450 रुपीज़। तो मैंने इसे 350 रुपीज़ में ख़रीद लिया है। तो बहुत कम दाम में मिलता है ये कीबोर्ड और बहुत पोर्टेबल भी है। तो आई होप गाइस आपको ये वीडियो अच्छा लगा है। तो तब तक के लिए बाय बाय। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर और वो सब ज़रूर से कर देना गाइस। मैं बहुत मेहनत से वीडियो बनाता हूँ। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी। तो बाय बाय गाइस।